एक से बढ़कर एक पीओपी ट्यूब को खोला जा रहा है। देखिए अभी रेड, नेक्स्ट येलो, नेक्स्ट रेड, उसका नेक्स्ट स्काई ब्लू, उसका नेक्स्ट देखिए पर्पल को खोला जा रहा है, अब वाइट को खोला जा रहा है, नेक्स्ट येलो, उसके आगे देखिए स्काई ब्लू फिर, अभी ये देखिए ग्रीन कलर का खोला जा रहा है, अभी ये लाइट पिंक खोला जा रहा है। देखिए